एप्पल के पेड़ लगे हुए हैं, एंजॉय कर लिया आज तो। और हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। आज हम जा रहे हैं पत्नीटॉप घूमने के लिए। फिलहाल पहले ब्रेकफास्ट करेंगे फिर निकलेंगे यहाँ से। ब्रेकफास्ट हो गया, थोड़ा लाइट ब्रेकफास्ट किया था। अब चलते हैं पत्नीटॉप घूमने के लिए। गाड़ी भी आ चुकी है हमारी, अब चलते हैं फाइनली यहाँ से। तो कहाँ जा रहे हैं आज? आगे पत्नीटॉप। कितनी देर में पहुँच जाएंगे? अब देखो, मुझे लगता है कि 3-4 घंटे लगेंगे। 3-4 घंटे। और आएंगे फिर एंजॉय करके बताएंगे। ठीक है। यहाँ पर आते वक्त रास्ते में आया ये एक चिल्ड्रन पार्क, इसमें रुकेंगे, थोड़ा घूमते एंजॉय करते हैं इसमें। ताऊ जी कहाँ गए? अभी पत्नीटॉप चिल्ड्रन पार्क, अभी मजा, इसका आनंद लेंगे। अभी तो देखने मजा आ रहा है। शुरू किया, अब मजा तो आ ही रहा है। प्रकृति के गोद में है तो प्राकृतिक सौंदर्य बहुत अच्छा पार्क है ना। पॉल्यूशन मजा आ गया। आज पहली बार बैठा था और वो यहीं तक ही लेके आ रहे थे, हमें यहीं पे छोड़ के वापस नीचे चले गए। अभी यहाँ पे थोड़ी फोटो वगैरह क्लिक करेंगे। बढ़िया व्यू बहुत अच्छा आ रहा है, जो मेरे को चाहिए था। पीछे पेड़ ही पेड़ हो या फिर ऊपर पेड़ ही पेड़ हो, वो वाला व्यू है, जबरदस्त मजा आ रहा है। कुछ फोटो वगैरह क्लिक करते हैं कि चिल्ड्रन पार्क है, बढ़िया पार्क है वैसे। Even get to cross. अभी आए हम यहाँ पे ग्रीन टॉप पे, गार्डन है ये भी एक, पर यहाँ पे ट्रैकिंग करनी पड़ रही है कि थोड़ी, जिसमें सांस फूल जा रहे हैं। कोई नहीं, थोड़ी बहुत ट्रैकिंग करते हैं, आगे बढ़ते हैं, एंजॉय करते हैं। फिर यहाँ भी बहुत हैवी ट्रैकिंग पड़ रही है यार ये तो। फिर कोई नहीं, ऊपर तक चलेंगे। ऊपर एप्पल के पेड़ लगे हुए हैं कि वो देखेंगे ऊपर चल के। पर ट्रैकिंग बहुत हैवी पड़ी हुई है, सांस को बिल्कुल फूले हुए हैं। एप्पल के पेड़ दूर से देखने को मिले, पास से देखने को नहीं मिले, पर पीछे व्यू बहुत अच्छा था। जहाँ पे कुछ फोटो वगैरह क्लिक की थी, वो इंस्टाग्राम पे आप चेक कर सकते हो। पर कोई नहीं, दूर से देख ले यही बहुत है। नज़दीक से दिखेंगे तो वो भी दिखाऊंगा तुम्हें, बट दूर से देखे अभी तो।
close. That's the part you always show. You're too curious, baby. तब आप कहाँ गए? पत्नीटॉप से वापस आए हैं ना, हाँ तो ये रास्ते में नीचे आकर के नाग मंदिर है, अच्छा और ये है ग्रीन टॉप से थोड़ा नीचे आकर के नाग मंदिर। नाग मंदिर। अब नाग देख पत्नीटॉप आए हैं तो ये भी डेस्टिनेशन एक है और बढ़िया है नाग मंदिर का। तो थोड़ा सा पिकनिक भी हो गई और थोड़ा धार्मिक यात्रा भी हो गई। चलो नाग मंदिर के नाग दर्शन करेंगे। देवता के दर्शन करेंगे अपन। अभी लिया यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक। पत्नीटॉप से डायरेक्ट यहीं पे आ गए थे हम घूम के। काफ़ी जगह घूमे थे, वहाँ पे भी कुछ वीडियो वगैरह भी शूट की थी। अभी यहाँ पे एक टी ब्रेक लिया, ये टी वगैरह लेंगे, फिर उसके बाद यहाँ से चलेंगे। अब आ गए हम डायरेक्ट यहाँ पे कटरा की मार्केट में। जैसे कुछ सामान वगैरह खरीदेंगे, मम्मी को जो खरीदना है, तो उसके बाद डिनर करने चलेंगे क्योंकि भूख लगी है काफ़ी तेज। हाँ वो एंजॉय कर लिया इसमें ना, और फुल एंजॉय किया है। 2 दिन पे थकान भी हुई थी और घोड़े की राइड भी, घोड़े पे भी राइड की थी, बहुत राइड। अभी आए हम डिनर करके। तो खाना कैसा लगा आपको? आका खाना तो बहुत अच्छा लगा। ये जो काउंटर पे बैठे उन्होंने बताया था मनोरंजन ढाबा पे खाना खाना है, तो वास्तव में हमें बड़ा अच्छा लगा। और वो तो गली में है जिसमें इतना प्रचार है उसका, फिर भी छोटी सी गली थी और वो और बिल्कुल अंदर जाके, और इतना बढ़िया, ज़्यादा दूर भी नहीं है। और बारिश भी आ गई है अभी। हम जैसे खाना खा के आए, इतना अच्छा मौसम हो गया बाहर की, बरसात भी हो गई है और बंद हो गई है, लेकिन दोबारा शुरू होने वाली है, इसलिए हम जल्दी जल्दी बस। और इस ब्लॉग को करता हूँ यहीं पे एंड। तुम्हें उम्मीद करो तुम्हें अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, और चैनल में तो सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।